दोस्ती के बाद तोता और कौवा हर दिन साथ रहते। तोता अब कौवे की आवाज का मजाक नहीं उड़ाता, बल्कि उसकी समझदारी की तारीफ करता। एक दिन जंगल में शिकारी आया और पक्षियों को पकड़ने के लिए जाल बिछाया। कई पक्षी फंस गए। तोता घबराया, लेकिन कौवे ने हिम्मत से काम लिया। उसने तेज आवाज में सभी को बुलाया। मिलकर सभी पक्षियों ने जाल काटकर दोस्तों को छुड़ा लिया। तोता मुस्कुराया और बोला, अब मैं समझा, असली ताकत एकता और समझदारी में होती है।